आज मेरे डेयरी फार्मिंग चैलेंज को 44 दिन हो गए हैं, लेकिन मुसीबत है कि कम होने का नाम नहीं ले रही। आज सुबह जब आँख खुली तो मैंने देखा मेरी गाय बारिश में भीग रही थी और मेरी बछिया 3 बजे से बारिश के पानी में खड़ी कपकपा रही थी। मैंने सोचा ये डेयरी फार्मिंग चल रहा है या खतरों के खिलाड़ी का सीजन शूट हो रहा है, क्योंकि जो मेरी बछिया अभी तक पानी में खड़ी कपकपा रही थी, अब वो बारिश के पानी में इधर उधर भाग रही थी। आगरा पहुंचकर कंपनी देखी तो पता चला क्राफ्टिंग का माल था, जिसमें मिनिमम ऑर्डर 1000 पीस का था और एक पीस की कीमत 1100 से 1300 रुपए थी। स्टार्टिंग में ही 11 से 13 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करना था, जो कि हमारे पास बिल्कुल नहीं था। अब मैं सोच रहा हूँ दिल्ली की तरफ रुख करूँ या डेयरी फार्मिंग को ही डिजिटल बना दूँ।